As the world continues to debate on climate change, the effects are already being felt world over, especially in South Asia. In 2015, more than 1,800 people died in India due to heat waves. The 2014 South Asian floods left more than 700 people dead and displaced millions. Life coming to a halt due to incessant rains and waterlogging in cities has become a regular phenomenon. Sites such as these are common in the region already facing severe water scarcity. Impact on human health with temperature rise and increased incidence of diseases like malaria and dengue is being clearly felt. These impacts of climate change affect all of us. However, the poor slum dwellers in cities, especially women, are the most vulnerable. तो इसलिए हमने वो खास वर्ग का चयन किया था कि भाई हम लोग स्लम विस्तार के इनफॉर्मल सेटलमेंट्स के लोगों के साथ काम करेंगे जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है अर्बन एरियाज में, जिनके ऊपर कोई काम भी नहीं कर रहा है और फिर उसमें भी महिलाएं क्योंकि ज़्यादा वल्नरेबल है तो हमने उनके साथ काम करना शुरू किया। पहला 42-44 डिग्री ऊपर गर्मी जाती थी, हमें पंखों चलते पंखा नहीं पत्रा नहीं लूथी गर्म गर्म गर्मी लगती थी। 2 से 5 बजे तक घर में बैठ नहीं सकते थे, इतना पतरा जलता था, दीवार जलती थी। कुछ लाइट नहीं थी, गटर पानी कुछ भी सुविधा नहीं थी। सब लोग मतलब बहुत परेशानी में थे, दिक्कत में थे। यहाँ पे बहुत मतलब कठिनाइयों वाली जिंदगी थी, किसी को कुछ भी नहीं पता था। द महिला हाउसिंग ट्रस्ट इज दस वर्किंग टुवर्ड्स बिल्डिंग रेजिलियंस ऑफ दीज अर्बन पुअर वुमेन इन साउथ एशिया थ्रू द ग्लोबल रेजिलियंस पार्टनरशिप प्रोजेक्ट। दिस इनिशिएटिव स्पीयरहेडेड बाय USAID, रॉकफेलर फाउंडेशन, सीडा इज अ जॉइंट एफर्ट ऑफ मोर दैन 17 पार्टनर्स इंक्लूडिंग सेंटर फॉर एनवायरमेंट एजुकेशन, फ्री यूनिवर्सिटी ऑफ बर्लिन, होमनेट साउथ एशिया, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ गांधीनगर, Georgia Tech University, Atlanta, and many others. We do work, and there are quite a lot of organizations that do work on shocks because of climate change. But there were long-term stresses in the lives of these women, which they couldn't understand. They couldn't even understand the impact of climate change. So we started working on water issues. We started working on heat stress, on vector-borne disease and flooding. Thus, keeping the concerns of the affected people at the core, the project has created a unique women-led partnership between communities, technical experts, communication experts and researchers to enable more than 25,000 slum families in 7 cities of South Asia to build their resilience to climate change. The core approach of the project is to build social capital and create awareness among the communities whose resilience is at stake. हमारा core काम awareness building है, लेकिन awareness building के साथ social capital building है। जो मैंने बोला ना, व्यवस्थागत change अगर आपको लाना है, तो उसके लिए आपको social capital build करना पड़ेगा। और social capital building का मतलब बेसिक शब्दों में कहूँ तो कम्युनिटी का एम्पावरमेंट टू बी एबल टू चैलेंज द एग्जिस्टिंग सिस्टम। अगर आप कम्युनिटी को अवेयर करना चाहते हैं तो आप एक एक लोगों को जाके नहीं कर सकते, तो बहुत ज़रूरी होता है कि उनको एकत्रित किया जाए। तो जो सबसे पहली प्रक्रिया थी वो थी कि हम लोग ऐसे स्लम में जाके ऐसे 250 से 300 घरों का चयन करें जो एक साथ में मिलके काम करना चाहते हैं। तो सबसे पहला ये था कि भाई उन लोगों की एक हाउस होल्ड लिस्ट बनाया जाए कि कौन कौन घर हैं जो इस मुद्दे पर हमसे जुड़ना पसंद करेंगे। तो हमने एक CBO लिस्टिंग शुरू किया था जिसके बेसिस पे कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन बना था। फिर हम लोग CBO से हम लोग CAG फॉर्मेशन निकाले। उसमें CAG फॉर्मेशन में 15 लोग रहते हैं, 15 लीडर्स, जैसे 4 लीडर्स होती है, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सचिव और कोषाध्यक्ष, और बाद बाकी उनके मेंबर होती हैं। मेन अमारो CAG અને CBO બનાવવાનો કોન્સેપ્ટ એવો હતો કે ક્યાં સુધી આપણે કરીશું, એમનું છે, એમને કરવાનું છે, તો એમની સદ્ધરતા લાવો અને એમની જોડે કામ કરાવો। અત્યારે હાલ એ લોકોએ પોતાના સ્લમ્સનું જે એક્શન પ્લાન છે એ પણ એ લોકોએ રેડી કર્યો છે અને એ ઇમ્પ્લિમેન્ટ એ લોકો જે તે સરકાર સાથે રહી કે એમના વોર્ડ ના જે કાઉન્સિલરો હોય કે વોર્ડ કમિટીઝ હોય તો એમાં જઈ અને એ લોકોએ જાતે જઈને પરમિશન લાવતા થઈ ગયા, જાતે સોલ્યુશનો કરતા થઈ ગયા છે। વિકાસની એક ઐસી સંસ્થા હૈ યા એક સંસ્થા ભી ના કહું તો એક ઐસી વ્યવસ્થા હૈ
कि जो स्लम लेवल की हमारी या विस्तार लेवल की सीएजी की जो हमारी बहनें, उसमें से जो बहनें ज़्यादा आगेवानी लेती हैं, जो बाहर जाने के लिए तैयार होती हैं, जो अपने विस्तार से भी बढ़कर शहर की तरफ, जो वो सोच भी रखती हैं, वो एटीट्यूड भी रखती हैं और वो करने की इच्छा भी रखती है कुछ बदलाव लाने की। विकास ने जो मॉडल है वो भी एमएसटी ने इसलिए ही तैयार किया हुआ है कि एमएसटी अगर फ्यूचर में किसी भी विस्तार में नहीं है तो वहाँ पर कोई ऐसी बहनें हों जो कि अपने विस्तार के लिए काम कर सकें। विकास ने बनने की इच्छा ऐसे हुई कि यहाँ पर मैंने देखा है जिस बस्ती में मैं रहती हूँ यहाँ बहुत सारी समस्याएं और कोई मतलब उसको हल करने के लिए तैयार ही नहीं, तो मतलब उन लोगों की समस्या देख के मुझे लगा कि मतलब इन लोगों के लिए अपन को कुछ करना चाहिए। आई वुड से दैट कम्युनिकेशन इज द ग्लू दैट बाइंड्स द होल थिंग टुगेदर। देयर इज ऑफ कोर्स टेक्नोलॉजी, देयर इज अ लॉट ऑफ यू नो स्ट्रक्चरिंग थॉट एंड एक्शन एंड दैट कम्युनिकेशन इज व्हाट होल्ड्स अस टुगेदर। इट्स लाइक रिकॉग्नाइजिंग न्यू अंडरस्टैंडिंग, it's creating your new understanding, it's synthesis of what you tried out and then further communicating it. So it's a lot about communication. And when we started working we realized that women didn't understand climate change at all. So to us the biggest communication challenge was that how do you explain the concept of climate change. When we asked them that why is it happening, so they always said it is a natural phenomenon, we cannot do anything about it, this is all done by God and in God ke cheezon mein hum kya kar sakte hain. The first step in the project was a training on basic climate change for all the CAG members. To ye training mein alag alag tools hote hain, to ye tools ko wo community mein le ja ke try kare, jaise wo khud saap seedhi ki game khilaye या वो खुद रमा बेन की स्टोरी लोगों को दिखाए या वो खुद पोस्टर्स के द्वारा लोगों को इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करे ताकि उनके अंदर वो मुद्दा पूरा इंटरनलाइज हो और वो हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सके। आई थिंक वी हैव ट्रेंड अराउंड 1400 वीमेन नाउ ऑन क्लाइमेट चेंज इन ऑल आर सिटीज, प्लस मोर देन 10% ऑफ द वीमेन हैव बीन गिवन टेक्निकल ट्रेनिंग्स ऑन क्लाइमेट चेंज। द टेक्निकल ट्रेनिंग्स वर एस्पेशली यूजफुल वेरिन द वीमेन लीडर्स गॉट टू इंटरैक्ट डायरेक्टली विद सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट्स। More than 17 technical trainings were conducted on various issues of heat stress, water management, health, etc. The trainings were also followed with field support. I feel that when I have taken trainings for the women from the communities, they have been very easily been able to connect with the idea that it is a collective property. Water is collective property. Water is something we need to preserve for the future. Now what I'm doing with the local women is that in both areas I'm doing regular water testing. So I trained them and take water sample, how you take a water sample correctly. And we are doing testing for some important parameters like nitrate, turbidity and chloride, so and some other ones. These were further facilitated through a community-led surveillance mechanism kit which has been designed by MHT. इसके अंदर MHT ने वाटर टेस्ट और जो हमारा टेम्परेचर है उसके उसका मेजरमेंट इंक्लूड किया है। उसके अंदर हम बहनों को ट्रेन करते हैं कि अपने एरिया का तापमान, नमी और पानी का टेस्ट कैसे करें। एक जो हमारा प्रोजेक्ट का मुद्दा था कि हम लोगों में सर्वेलियंस करना, ये जो मैंने पहले भी बताया कि निगरानी करने की एक आदत डालना चाहते थे, तो जब हम उस मॉडल को डेवलप कर रहे थे तो हमने इन दोनों इश्यूज़ को कंबाइन कर दिया कि भाई हम चाहते हैं कि लोग निगरानी रखें और अगर आप कॉन्स्टेंट निगरानी रखवाना चाहते हैं तो वैसे भी अगर नॉलेज के लिए ही हेजिटेंस है तो निगरानी रखने के लिए तो बहुत हेजिटेंस होगा, तो उन दोनों प्रक्रियाओं को हमने कंबाइन करके ड्राइव्स का मोड दिया। सो बेसिकली वी डन थ्री ड्राइव्स लाइक प्लांटेशन ड्राइव and the second one is water testing drive and third one we done vector identification or vector detection wala. All these created an impact with women going back and self initiating action on planting of trees and shrubs, discontinuing use of plastic, cleaning of drains, boiling water, etc. The process was further strengthened through use of participatory learning and action tools to design a community-based vulnerability assessment and resilience action planning toolkit known in short as SUBVAT and SUBRAP.
सबवेट का 6 टूलकिट है, वो 6 टूलकिट में हम लोग उस एरिया के जो भी समस्या है उसके जड़ तक पहुंचते हैं। वो टूलकिट के द्वारा ही हम उन तक पहुंचते हैं कि कौन सा स्लम में कौन सा ज़्यादा दिक्कत है और सबसे पहले किस पे काम करना चाहिए। रेजिलियंस का मूल उद्देश्य यही है कि सबसे पहले हमको जो उनकी वल्नरेबिलिटी है, जिससे उनको खतरा है, वो जानना पड़ेगा, ठीक है। रिस्क ऑडिट एक्टिविटी जो टूलकिट है ये अमे एवी रीते करता होइए छे के जेमा बहनों ने जे मुश्किली सौथी वधारे लागती होय के जेनी संभावना पण छे अने एनी तीव्रता पण छे एवी रीते अमे एमने फोटो पिक्चर कार्ड बताईए छे जेमा अमने खबर पड़े छे के बहनों ने साचे मा आमा प्रॉब्लम सौथी वधारे छे। तो जो हमारी सिववेट प्रोसेस है वल्नरेबिलिटी असेसमेंट, इससे हम सबसे पहले खतरे जान पाएंगे, ठीक है। उसके बाद उस खतरों को हमको कैसे लड़ना है वो पूरा प्रोसेस हम लोग सिबरेप में करते हैं, रेजिलियंस प्लानिंग में। उसमें वो अपना पूरा प्रायोरिटाइजेशन करते हैं और उसमें वो अपना एक्शन प्लान, खास करके अगले मुख्य क्या मुद्दे हैं जिस पे वो काम करना चाहते हैं और अगले 1 साल में उसमें वो किस तरीके से काम करेंगे, तो वो पूरा अपना रेजिलियंस एक्शन प्लान, जिसको हम सिबरेप बोलते हैं, कम्युनिटी बेस्ड रेजिलियंस एक्शन प्लानिंग, वो पूरी प्रक्रिया वो करते हैं। और उसके बाद का एक स्टेज है कि जिसमें वो लोग उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। इट्स अ लॉन्ग एंड कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस, इट टेक्स लाइक सेवरल मंथ्स टू डू, बट व्हेन वी वांट टू टॉक अबाउट दिस इन द कम्युनिटी एंड यू नो रिमेंबर दैट व्हेन वी आर डूइंग दिस रेजिलियंस एक्शन प्लानिंग व्हाट इज इट दैट वी आर ट्राइंग टू डू, सो इट हेल्प टू कन्वर्ट दैट इनटू अ सॉर्ट ऑफ कॉन्सेप्ट सिंबल and that's our resilience symbol for the project that we are looking at doing our studies converting that into an action plan, then implementing the actions and review and reflection, and that this is a cyclic process and resilience is about this. Equally important is the need to discuss solutions in the resilience action planning process. ये जो resilience planning करते हैं उसमें हम लोग community को बहुत सारे solutions बताते हैं कि अगर पानी की कमी है तो आप rain water harvesting करवा सकते हैं, अगर गर्मी ज़्यादा पड़ रही है तो सोलर वाइट पेंट करवा सकते हो जिससे गर्मी आपको कम लगेगी, या अगर आपको बड़ा इन्वेस्टमेंट करना हो तो आप मॉड्यूलर रूप भी लगा सकते हो। In addition, other technology solutions have been promoted like green roof, water purifier, sprinkler taps, water meters, community water plant, cool auto, thermocol ceiling, etc. કોઈ પણ હાઉસિંગની સ્કીમ હોય અથવા વોટર સેનિટેશનની સ્કીમ હોય ત્યાં જ્યાં સુધી ગ્રાસરૂટ બહેનો, અધિકારીઓ, પોલિટિકલ લોકો, લોકલ કાઉન્સિલર્સ અને જે તે વિષયોના નિષ્ણાતો એકત્રિત ના થાય ત્યાં સુધી એ કામ સરસ રીતે ઇમ્પ્લિમેન્ટેશન થાય એવું શક્ય જ નથી. અભી મહિલા સેવા ટ્રસ્ટ જો અમદાવાદ કે એક સ્વયંસેવી સંસ્થા હૈ, उनके द्वारा भी यहाँ रांची में वार्ड नंबर 50 में सबके समक्ष हम लोगों ने प्रदर्शित किया था रेन वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर बना करके कि किस तरह से छोटे से मकान में भी हम लोग पानी को संग्रहित करके वर्षा जल को और उसको कुएं में कनेक्ट किया था और आज उस कुएं का लेवल बढ़ा हुआ है, लोग उससे लाभान्वित हो रहे हैं। एक बरसात में ही हमको पता चल गया कि वाटर हार्वेस्टिंग करने से लोगों को क्या क्या फ़ायदा है। दिस इज़ लार्जली ओरिएंटेड टुवर्ड्स building social capital, building the capacity of communities to solve problems themselves by working with partners and other stakeholders. तो हमने typically जो एक multi-stakeholder group का composition सोचा था कि भाई उसमें सरकारी local body का municipal body के लोग तो होने ही चाहिए, जो लोगों के और सरकार के बीच की एक बहुत important कड़ी है वो जुड़ के रहे। एकेडमिक institutions, local जो रिसर्च करते हैं, चाहे वो पानी पे करते हैं, चाहे वो वेक्टर्स पे करते हैं, चाहे वो हीट पे करते हैं, जो बहुत ज़्यादा रिसर्च करके पॉलिसी इन्फ्लुएंस भी करते हैं और एक लोगों की बात को हायर लेवल पे ले जाने के लिए एक बहुत बड़ा सोर्स है, उनको उसके साथ जोड़ना, मीडिया को उसके साथ जोड़ना, और दूसरे जो एक्चुअली सर्विस प्रोवाइडर या मैन्युफैक्चरर्स या इनोवेटर्स होते हैं उनको भी उसके साथ जोड़ना। आउट ऑफ माई पास्ट एक्सपीरियंस एंड माई इंटरेस्ट्स हैज़ इमर्ज्ड अ डीप इंटरेस्ट इन अर्बन हेल्थ एंड इन्फेक्शियस डिजीजेस एंड where these two meet, and since this has been my interest and it so happened I came across MHT and MHT's work and like-minded women, so we came about to start writing proposals together looking for solutions. The process is still ongoing, but we can see the impacts on the lives of the people. Women are taking actions to deal with climate change stress on their own. जब से हमने ये पेंट करवाया तब से लाइट की भी थोड़ी बचत होती है, पंखा धीमा रहता तो भी चलता है,
और हमारा ये क्या है कि सिलाई भी हमारी बराबर हो जाती है, 2 से 5 के बीच में हम सिलाई आराम से कर लेते हैं क्योंकि हमको ठंडक लगती है। There are many such physical impacts, but the most critical is the empowerment of women, especially their confidence building and the knowledge and motivation to initiate action themselves. मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैंने मतलब मैं एमएसटी से जुड़ी और वहाँ पर मुझे इतना कुछ सिखाया गया और फिर मैंने है ना वो काम बस्ती के लिए किया, सभी लोगों के लिए किया। कभी हमने घर से बाहर नहीं निकले थे, हम नहीं जानते थे घर के बाहर निकलने के बाद क्या क्या समस्या का हल हो सकता है। जारे हूँ एमएसटी में जुड़ी अने घर से बाहर निकली तो हमारा वहाँ धीमे धीमे कॉन्फिडेंस आयु। और ये करने का भी एक मेरे अंदर पावर पहले से नहीं था, मैं एक घर में जो गृहिणी रहती है वैसे ही गृहिणी के जैसे अपने घर में काम करती थी, अपने बच्चे संभालती थी और बस वहीं तक सीमित थी। एमएसटी से जुड़ने के बाद ही मालूम चला हम बहन भी काम कर सकते हैं, भाई लोग का कोई ज़रूर नहीं कि भाई साथ होए तभी काम होता है। तो मैं चाहूँगी कि अब मैंने अपने बस्ती के लिए तो किया है पर मैं अब पूरे विश्व के लिए करूँ। सो नाउ दे हैव यू नो सॉर्ट ऑफ एक्सटेंडेड देयर नॉलेज फ्रॉम हैबिटेट डेवलपमेंट एंड मियरली यू नो टॉकिंग टू गवर्नमेंट। तो ये एक अच्छी पहल है और ऐसे ही स्वयंसेवी संस्थाएं और ऐसे ही लोगों की ज़रूरत है आजकल जो इसको मिशन मोड में ले जा करके काम कर सकें। एमएसटी इज डूइंग दैट दे शेयर द कम्युनिटी एक्सपीरियंस बाय अमंग देम एंड व्हाट वी आर डूइंग इन आवर कंट्री वी ट्राई टू शेयर आवर एक्सपीरियंस और अदर पीपल एक्सपीरियंस देयर व्हिच इज नॉट द कम्युनिटी लेड एंड एमएसटी इज डूइंग द कम्युनिटी लेड एक्सपीरियंस शेयरिंग। अब अगर मुझे बोलना है प्रोजेक्ट को तो मैं यही बोलूंगी बिकॉज आई कैन एक्चुअली सी दैट चेंज कि वुमेन टेकिंग एक्शन फॉर क्लाइमेट चेंज इन देयर लाइव्स, इन देयर फैमिलीज, इन देयर एरियाज, इन देयर सिटीज एंड इफ पॉसिबल एट द नेशनल लेवल। उन्होंने बताया कि अगर हम आपको मैंने मछली रोज रोज पकड़ के देना नहीं, मैंने आपको मछली पकड़ना सिखा दे तो कैसा रहेगा। तो हम लोग बोले बहुत अच्छा रहेगा, हम लोग अपने से मछली पकड़ना सीख जाएंगे। The process is ongoing and there is still a long way to go, but the beginning has been made and we hope to bring about a transformative change in the lives of these women as well as the millions of others like them.